गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, एम आई ऑडिएबल? यस ओके, आई होप योर एग्जाम इज फिनिश्ड। हाउ वाज योर एग्जाम? गुड सर। गुड गुड। सो हाउ मेनी ऑफ यू हैव डन द प्रैक्टिस ऑफ द प्रीवियस कर्व्स? अच्छा, एक, दो, ठीक है, बहुत कम है जिन्होंने प्रैक्टिस की है। ठीक है, सी, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आपको बिल्कुल भी कुछ समझ में नहीं आएगा। ठीक है, सो इट इज मैंडेटरी दैट यू डू प्रैक्टिस। ओके, नाउ टुडे वी आर गोइंग टू फिनिश दिस यूनिट। टुडे वी विल डिस्कस दी three more what we can say curves three more curves we are going to discuss today, so out of which very first is Archimedean spiral. Okay, so the problem statement is draw an Archimedean spiral which is of diameter 120 mm and for one convolution. Okay, basically for your syllabus we have this much only, one convolution, isn't it? Just a minute. We have one convolution only, okay, but still I will let you know what exactly is one and half convolution or two convolution. ठीक है, वो में हम लोग discuss करेंगे। Now, how to draw this Archimedean spiral? That we will see first. Then later on, yes, anyone has doubt? No, okay. Later on, we will see what is its application and where it is being used. ठीक है, see, so very first what you are going to draw, you are going to draw the circle which is of diameter 120. ठीक है, so that circle you have drawn, then you will divide this circle in 8 equal parts. Already it is being told to you how you can divide this circle in 8 equal parts fastly. ठीक है, तो ये हमने already discuss कर लिया है. Then you will give the naming as per this. Again, I have told you that naming is not the part of the solution, but it can give you an ease to draw the solution. So in the initial stage, you can do the naming by this way. ठीक है, तो ये naming हो गया. उसके बाद we have divided this whole circle in 8 equal parts. So we will divide this radius into the same number of equal parts. ठीक है, तो ये जीरो से लेके एट तक हमने इक्वल पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर लिया. ओके, नाउ कंसीडरिंग दिस पर्टिकुलर पॉइंट, एज एन व्हाट वी कैन से, वी विल पुट द मेटल पॉइंट ऑफ एन कंपास ओवर हियर एंड वी विल मेजर द डिस्टेंस टिल वन. ओके, सो एंड वी विल कट द लाइन ऑफ वन. ठीक है, एंड वी विल गेट द पॉइंट ओवर हियर P1. वी विल गेट पॉइंट P1. फॉर टू वी विल मेजर द डिस्टेंस फ्रॉम दिस सेंटर टू टू एंड वी विल कट द पॉइंट टू. लाइक दिस वी विल डू फॉर ऑल द पॉइंट्स. ठीक है, एंड देन वी विल मार्क द पॉइंट्स लाइक दिस एंड द सेंटर पॉइंट विल बी द अवर लास्ट पॉइंट. ठीक है, सो दिस इज P1, P2, P3, P4, P5, P6, P7, P8. Okay, like this. And from this, we will draw a smooth curve, freehand curve. Okay, just you have to make sure that ये जो last वाला है, ये P7 से ये वाले point पे straight line draw नहीं करनी है. ठीक है, ये curvature होना चाहिए. Okay, so that's it for this Archimedean spiral. Now, what is exactly this Archimedean spiral is? Say for example, if this one wheel is rotating, ठीक है, this particular circle is an wheel. Okay, if it is an rotating one, and if we drop one what we can say, water droplet at the center, and because of the centrifugal force, that particular water droplet will be thrown away outside the wheel, isn't it? And
the path which is traced by this particular droplet is nothing but the Archimedean spiral. Okay, so this is what is the concept. Okay, and where we do use it, basically spiral we use for staircase, then the helix we do use for spiral we use for different sorts of helix, different sorts of fasteners. Okay, so that is what is the application of a spiral. Okay, I hope you might have understood what exactly the spiral is, how we have drawn this. Do you have any doubt in it? No, sir. पक्का किसी को डाउट नहीं है? There are 47 students which have joined now. No, sir. Okay. No, sir. Doubt नहीं है. Still, what no, we will sir. Do? No, sir. Okay. Still, what we will do? We will revise it fastly. ठीक है? Now, अभी तो फिलहाल electricity है हमारे यहाँ पे कम voltage में, but all of a sudden अगर light चली गई, तो don't panic. You can, we will continue the lecture in the next lecture. ठीक है? बट यू कैन मार्क योर अटेंडेंस. ठीक है, वहां पे कुछ लॉस नहीं होगा. सी, सर्कल ड्रॉ कर लिया, 8 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, नेमिंग कर दिया, देन ये जो रेडियस है उस रेडियस को भी 8 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, नेमिंग किया फिर से, एंड 1 वाला पॉइंट 1 को कट किया, 2 वाला पॉइंट 2 को कट किया, ऐसे हर पॉइंट को कट करते गए हम लोग, एंड देन सारे पॉइंट्स मार्क किए. ठीक है, and from each point we have drawn the smooth curve. Okay, now this is what is there in our syllabus. But if out of we want to discuss the out of syllabus thing, what change will be there? The change will be, instead of one convolution, and what is the convolution? Basically convolution is nothing but the revolution. Theek hai, ek revolution ye ise complete karna hai. Theek hai. Now, what will be there if it is 1.5 revolution? Oh, sorry. Just a minute. 1.5 revolution. Or it can be 2 revolution. So, in that particular case, what change will be there? The change will be, this point is nothing but the point number 8. This will be point number 9. This will be 10, 11, 12. So, if it is 1.5 revolution or convolution, अगर 1.5 है तो उसकी procedure में आपको बता रहा हूँ. ठीक है, if it is, अच्छा चलो इसको जाने दो, हम लोग इसका consider करते हैं. If it is 2 convolution, then this will be 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. ठीक है, तो ऐसे हमने इस पूरे सर्कल को 16 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया. अब क्योंकि हमने इस सर्कल को 16 पार्ट्स में डिवाइड किया है, वी विल डिवाइड दिस रेडियस इनटू सेम 16 नंबर ऑफ इक्वल पार्ट्स. ओके, तो यहाँ 0 से लेके और ये सेंटर वाला 16th पार्ट रहेगा, एंड अगेन यू विल डू द सेम प्रोसीजर, बट इन दैट केस हाउ यूर सर्कल विल बी और हाउ यूर कर्व विल बी, लेट मी शो यू. ठीक है, ये ब्लू कलर से मैं शो कर रहा हूं. फॉर द फर्स्ट कॉन्वोल्यूशन इट विल बी लाइक दिस टिल द पॉइंट, मिड पॉइंट 4 तक, और उसके बाद ये यहां से आके, सॉरी, एंड में ये ऐसा हो जाएगा. ठीक है, मींस व्हाट, दिस इज द फर्स्ट कॉन्वोल्यूशन टिल द 4 और टिल द 8 फॉर द 2 कॉन्वोल्यूशन, एंड दिस इज द लास्ट कॉन्वोल्यूशन. ठीक है, उसी तरह अगर 1.5 है तो उसके लिए क्या होगा, या आप 12 तक ही उसको डिवाइड करोगे, और ये जो सर्कल है उसको आप 12 पार्ट्स में, सॉरी, ये जो रेडियस है उसको आप 12 पार्ट्स में डिवाइड करोगे. ठीक है, और उसका अगर सर्कल ड्रॉ करना होगा तो कैसे ड्रॉ करेंगे हम लोग, जस्ट अ मिनट, तो उसका कैसे आएगा, लाइक दिस फॉर वन कन्वोल्यूशन, एंड फॉर rest of the half convolution it will be like this. ठीक है, have you understood this? Yes sir. अच्छा चलो, एक स्टूडेंट को समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं.
ठीक है. नेक्स्ट थिंग इज हेलिक्स ऑन अ कोन. ओके अच्छा प्रॉब्लम स्टेटमेंट नहीं है तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट व्हाट इज द प्रॉब्लम स्टेटमेंट. वी हैव कोन. ठीक है. नाउ यू आर अवेयर व्हाट एग्जैक्टली कोन इज. आइसक्रीम का कोन आपने देखा है या फिर बर्थडे कैप्स आपने देखे हैं. ठीक है. सो दैट इज बेसिकली अ कोन. ओके. नाउ वी हैव टू ड्रॉ अ हेलिक्स व्हिच इज ऑन अ कोन. देन वी विल सी हेलिक्स ऑन अ सिलेंडर. ठीक है. तो सो फॉर दैट what input we are going to have. Input as in we will have the radius or the diameter of the cone, then we will have the axis height of the cone. Okay. So by taking this input we will draw the base and then we will draw this particular base and we will draw the this slant edges. Okay. Now for the slant edges input can be given in two type or in two ways. One is by giving the axis height. ठीक है. प्रॉब्लम स्टेटमेंट में आपको एक्सेस हाइट दे दिया जाएगा. उससे आप एक्सेस हाइट ये एक्सेस यहाँ पर ड्रॉ करोगे और फिर जो एक्सेस हाइट दी गई है उसको आप ये कट करोगे ये वर्टिकल लाइन के ऊपर. ठीक है. व्हेन इट इज गिवन एज एन स्लांट हाइट ऑफ द कोन तो ये स्लांट हाइट है. ठीक है. तो अगर स्लांट हाइट दी जाएगी तो इस एक्सेस को आप वो स्लांट हाइट कंपास में लेके ये वाले पॉइंट से आप इसको कट करोगे. ठीक है. सो दिस इज हाउ यू कैन ड्रॉ दिस पर्टिकुलर कोन. ओके. देन एज वी हैव डिवाइडेड दिस व्हाट वी कैन से बेस और अ सर्कल इन 8 इक्वल पार्ट्स. ठीक है. दिस इज व्हाट इज अवर पॉइंट पी. देन वी विल प्रोजेक्ट ऑल दिस प्रोजेक्शंस ऑन द बेस. ये बेस के ऊपर हम लोग प्रोजेक्शंस प्रोजेक्ट करेंगे बट कहां तक. सिर्फ बेस तक. ठीक है. एंड देन अगेन वी विल जॉइन दिस बेस पॉइंट टू द एपेक्स. दिस इज नोन एज द एपेक्स पॉइंट. ठीक है. जो टॉप मोस्ट पॉइंट है दैट इज द एपेक्स पॉइंट. नाउ एज वी हैव डिवाइडेड दिस सर्कल इनटू 8 इक्वल पार्ट्स वी विल डिवाइड दिस एक्सिस इनटू 8 इक्वल पार्ट्स. उसको भी हम लोग 8 पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे. ठीक है. और फिर उसको हम लोग नेमिंग ऐसा करेंगे पी से लेके 1 to 8 तक. ठीक है. और यूर दिस पी पॉइंट विल बी 0 पॉइंट. ठीक है. आर यू गेटिंग इट. आपको समझ में आ रहा है. यस सर. यस सर. ओके. यस सर. ठीक. नो सर. फिर से बताओ. हाँ वेरी गुड. सो आप तक कहाँ पर थे. आप पहले नो बोलो ना फिर या मैं पूछने की राह देख रहे हो आप. अगर कभी भी आपको लग रहा है कि सर फास्ट जा रहे हैं या फिर सब बाउंसर